क्या आप जानते हैं कि ऐसा कौन सा पक्षी है जो उड़ते समय आवाज नहीं करता है? जब पक्षी उड़ते हैं तो उनके पंख से फड़फड़ाने पर उत्पन्न हवा अशांत ध्वनि करती है। आमतौर पर पक्षी जितना बड़ा और तेज होता है उसकी उड़ान उतनी ही ज्यादा शोर करती है, लेकिन बार्न उल्लू या ग्रेट हार्न उल्लू जैसी बड़ी प्रजातियां भी लगभग चुपचाप उड़ सकती हैं। यह उनका एक ऐसा गुण है जिसने लंबे समय से वैज्ञानिकों को आकर्षित किया हुआ है। तो उल्लू बिना आवाज किए उड़ सकता है।